الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ایک مطلع دو شیر قلب حزین جب عرش سے جا ملتا ہے غوث اعظم کا کرم ہو تو خدا ملتا ہے غوث اعظم کا کرم ہو تو خدا ملتا ہے اور فن ملاحظہ فرمائے شاعری کا کہ سوئے بغداد اٹھا لائی ہے قسمت مجھ کو سوئے بغداد اٹھا لائی ہے قسمت مجھ کو ارے خضر کہتے ہیں یہی آب بقا ملتا ہے خضر کہتے ہیں یہی آب بقا ملتا ہے اور غلامی ملاحظہ فرمائیں کہ ڈھونڈنے والوں بتا دو تمہیں غازی کا پتہ اگر بولنے آتا ہے تو بول دو اگر بولنے آتا ہے تو جھوم کے بولو ڈھونڈنے والوں بتا دوں تمہیں غازی کا پتہ ارے دامن غوث میں اکثر یہ چھپا ملتا ہے دامن غوث میں اکثر یہ چھپا ملتا ہے نبی آنے والے تھے آ گئے رسول آنے والے تھے آ گئے پیغمبر آنے والے تھے آ گئے آدم آنے والے تھے آ گئے موسیٰ کلیم اللہ کو آنا تھا گئے نوح نجیب اللہ کو آنا تھا گئے آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ آ گئے بولو بولو اگر کچھ مال سننا ہے تو لا کے بولو گویا نبی آ گئے کتابیں آ گئی صحیفے آ گئے اور جب سب کے بعد میرے نبی آ گئے تب قرآن نے ڈٹو پاور لگا دیا اب کوئی نبی نہیں آئے گا وما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین اب کوئی نبی نہیں آئے گا اب کوئی رسول نہیں آئے گا اب کوئی چاند اب کوئی انگلیوں سے چاند کو دو ٹکڑے کرنے والا نہیں آئے گا اب کوئی ڈوبے سورج کو پلٹانے والا نہیں آئے گا اب کوئی پتھر پہ لاٹھی مار کے پانی نکالنے والا نہیں آئے گا اب کوئی ٹھوکر مار کر مردوں کو جلانے والا نہیں آئے گا اب وہ نہیں آنے والے نبوت کا دروازہ بند توجہ چاہو جیسے ہی نبوت کے دروازہ بند ہونے کی خبر مسٹر ابلیس کو ملی تمہارے خوشیوں کے اچھل پڑا چلو پورا روڈ میرے لیے فری ہے اب اللہ کے بندوں کو بہکانے میں بڑی سہولت ہوگی اس لیے کہ اب کوئی ہادی نہیں آنے والا مقتدا نہیں آنے والا رہبر نہیں آنے والا پیغمبر نہیں آنے والا جنہیں آنا تھا آ گئے رب کو جنہیں بھیجنا تھا بھیج دیا اب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا اب نبی نہیں آئیں گے اب رسول نہیں آئیں گے اب کتابیں نہیں آئیں گی اب رسول نہیں آئیں گے اس لیے کہ رب نے نبوت کا دروازہ بند کر دیا ابلیس مارے خوشیوں کے اچھل رہا تھا مشیت نے انگڑائی دی اور رب ذوالجلال کی دریائے کرم نے اعلان کی گا مردود ابلیس ارے تو خوشی مت منا اب تک میں نے نبوت کا دروازہ کھولے رکھا تھا تو آدم صفی اللہ رہے تھے موسیٰ کلیم اللہ رہے تھے نوح نجیب اللہ رہے تھے ابراہیم خلیل اللہ رہے تھے اب نبوت کا دروازہ بند ہو رہا ہے ولایت کا دروازہ کھول دیا جا رہا ہے اب نبی نہیں آئیں گے
अब अब्दुल कादिर जाएंगे, अब रसूल नहीं जाएंगे, अब गरीब नवाज जाएंगे, अब महबूबे, अब पैगंबर नहीं जाएंगे, अब निजामुद्दीन जाएंगे, अब रसूल नहीं जाएंगे, अगवास जाएंगे, अख्ताब जाएंगे, नकबा जाएंगे, नजबा जाएंगे, मजूबीन जाएंगे, मशाइखीन जाएंगे, मुहद्दिसीन जाएंगे। और जब बुजुर्गों की अजमत को चैलेंज किया जाएगा, गरीब नवाज की रिफातों से खेला जाएगा, नबी के गुंबदे खजरा के तकद्दुस की आंख मचोली की जाएगी, खाने काबा की अजमतों को अमेरिका के दरवाजे बेचा जाएगा, तब बरेली में नाम अहमद रजा जाएगा। इसलिए के इमाम अहमद रजा नाम है गौसे आजम की करामत का। बोलो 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 बोलो। करामत और करामत के साथ इस्तकामत हो, बुजुर्गों से सिर्फ करामत नजर आई, अहमद रजा ने कलम उठाया तो इस्तकामत नजर आई। बोल दो, अरे बोलो, झूम के बोलो। अब आपकी तवज्जो चाहिए, देख लीजिए, किसी साहब ने एक फूल दे दिया, ये है बेला, ये है चंपा, ये है चंबेरी, ये है नरगिस, ये है यासेमन, ये है गुले नर, ये है दिन का राजा, ये है रात की रानी, जितने फूल उतनी खुशबू। और बिल्कुल किनारे में गुलाब मुस्कुरा कर कह रहा था, देखो सबका राजा मैं। बोलो बोलो बोलो। अलग अलग रखा तो फूल रहा, और एक डब्बे में सबको रख दिया तो कोई फूल नहीं कहे फना, कहे गुलदस्ता है, ताज कहे गुलदस्ता है। अरे तवज्जो चाहो, तेज की। अलग अलग है तो फूल, डब्बे में डाल दिया तो गुलदस्ता। मैंने कहा कलकत्ता के लोगों, अकेले था तो फूल था, डब्बे में आ गए सब तो गुलदस्ता, तो बलियाबी को बोलने की इजाजत दे दो। मोइनुद्दीन अकेले रहे तो फूल, साबिर तन्हा रहे तो सब्र के फूल, निजामुद्दीन अकेले रहे तो निजाम की फूल, हजरत गौसे बंगाला अकेले रहे तो फूल। गोया रब्बे जुल जलाल ने जब फूलों को बिखेर दिया तो बागीचा बना दिया, और एक जगह समेट दिया तो अब्दुल कादिर की जात बना दिया। झूम के बोलो। अब आइए, थोड़ी सी तवज्जो चाहिए, जितने नबी को देखना हो, सारे नबियों को देखना हो तो मुस्तफा को देख लो। आदम का जलवा नजर आवे, मूसा का जलवा नजर आवे, इब्राहिम का जलवा नजर आवे, साहब का जलवा नजर आवे, गोया जितने नबी सब मेरे नबी में नजर आवे। और सारे वलियों को देखना हो तो गौसे आजम को देख लो। अब अपनी तवज्जो मेरी तरफ कीजिए तो बात आगे बढ़ेगी। अच्छा, वो लोग जो बेचारे बिल्कुल कारगिल के बॉर्डर तक सट चुके हैं, अगर वो लोग भी, अब आप मुड़कर मत देखिए, वो कोई अलकायदा के मेंबर नहीं है, ये तो मेरे साथ हादसा होता है। हैदराबाद एयरपोर्ट पर मेरे एक बैग को 3 मरतबा मशीन में डाला निकाला, डाला निकाला, जब सर्टिफाइड नहीं हुआ तो मैंने कहा कि वो साइड वाली चैन खोलो। बोला क्यों? मैंने कहा एक दाढ़ी वाला उसके अंदर भी होगा। लग कर बोल दो एक बार। अब अपनी तवज्जो मेरी तरफ करो, थोड़ी से हालात पर बात को पलटूंगा। मुझे यकीन है कि थोड़ी सी अगर सिर्फ कलकत्ता के कलबों को चैनलाइज कर दिया जाए तो कलकत्ते में वो इंकलाब आ जाए कि दुनिया की कोई हुकूमत रोक नहीं सकती। लेकिन आज हमारी कौम के जवान कलबों में क्या करते हैं और कलब क्यों है, इस
पर थोड़ी सी गुफ्तगू करूंगा। मुझे उम्मीद है कि अगर मेरी दिल की सदा आपके दिल से टकरा गई तो आज जिस कलफ के जेरे तमाम महबूबे सुभानी कॉन्फ्रेंस हुई, अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर दें और अपने पास पड़ोस के सिर्फ 20 कलब को जमा कर लें तो मुझे यकीन है कि एक नए इंकलाब का शिलान्यास किया जा सकता है। तवज्जो चाहूं बाया बाजू की तरफ से, अगर बोले तो आप भी बोलेंगे, ये ना बोले तो आप सो जाएंगे, मेरी भी बड़ी जल्द छुट्टी हो जाएगी। तवज्जो चाहूं ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। पॉइंट वाइज गुफ्तगू हो, डर देखिए कहां है, डर कहां है और किस स्टेज में डरता है और कहां आने के बाद निडर हो जाता है, किस स्टेज में था तो वो सबसे डरता था और किस स्टेज में आ गया तो उससे लोग डरने लगे। कुरान कहता है ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। अब आप हमें ये बता दीजिए, आपके पूरे कलकत्ता नहीं बल्कि पास पड़ोस में कोई एक ऐसा मकान दिखा दीजिए जो मकान कच्ची दीवार का हो, कहीं मिलेगा? पास पड़ोस में कहीं कोई कच्ची दीवार की इमारत नजर नहीं आती? जहां देखिए बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं। अब इस दौर में अगर कोई कच्ची दीवार का मकान बनावे तो लोग उसे क्या कहते हैं? यही कहेंगे ये बिल्कुल बदअकल किस्म का आदमी है, जमाना कहां से कहां चला गया, ये मिट्टी की दीवार उठा रहा है। अब आपकी मैं तवज्जो चाहूं, दाएं भी पक्की, दाएं भी ईंट है, बाएं भी ईंट है, चारों तरफ ईंट ही ईंट है। डर मुलायजा कीजिए, भट्टा आपके इलाके में कहीं है कि नहीं ईंट पकाने का? अरे बोलो है कि नहीं? अगर आपके इलाके में नहीं है तो दूर दराज में आपने कहीं ईंट पकाने वाला भट्टा देखा है? देखा है, अगर कलकत्ते में नहीं देखा होगा तो मुल्क जाते वक्त जरूर देखा होगा। बिल्कुल कड़ाके की सर्दी है, पूरी दुनिया शीतलहरी से सहमे हुई है, लेकिन ईंट भट्टे के मालिक को मैं देख रहा हूं कि उसके माथे से तरतर तरतर पसीना टपक रहा है। मैंने कहा सेठ, इस वक्त तू कौन सी खुराक खा कर आ रहा है कि तू पसीने में डूबा हुआ है? भट्टे का मालिक जवाब देता है, बलिया भी तुम्हें पता नहीं, इस वक्त मेरे पास मेरे भट्टे पर जितना माल है सब कच्चा है और सब बाहर मैदान में पड़ा हुआ है और आसमान पर बादल गरज रहा है। अगर चंद कतरे पानी के गिर गए तो मेरी जितनी ईंटें कच्ची हैं सब दागदार हो जाएंगी और जो ईंटें दागदार हो जाएंगी उसका फिर कोई खरीदार नहीं होगा। बोलो बोलो। इसलिए मारे डर के मुझे पसीना आ रहा है। मैंने अब उसी कच्ची ईंट से पूछा, ये कच्ची ईंट तू क्यों डर रही है? कच्ची ईंट ने जवाब दिया, आसमान पर ये गरजते हुए बादल मेरे वजूद को मिटाना चाहते हैं। अगर एक आध घंटे बरस गए तो फिर मेरा वजूद कहीं सलामत नजर नहीं आएगा। बारिश की गोद में मेरा वजूद हमेशा के लिए समंदर की गोद की नजर हो जाएगा। गोया आसमान पे बादल का टुकड़ा गरजे तो भट्टे के मालिक डर और खौफ से सहम जाए, आसमान पर बादल का टुकड़ा गरजे तो कच्ची ईंट मारे खौफ के लरस जाए। अब मैंने उसी कच्ची ईंट का छोटा सा टुकड़ा लिया है,
आगे बढ़ाकर मैंने कहा, जनाबे मौलाना फना अख्तर साहब, आपके बाजुओं में खुदा ने बड़ी ताकत दी है, जरा अपने बाजुओं की कुव्वत से इस ईंट को टुकड़े टुकड़े कर डालिए। जैसे ही इन्होंने कच्ची ईंट देखी, वैसे ही इन्होंने पट से आस्तीन चढ़ाई, और जैसे ही फेंट ताना है वैसे ही कच्ची ईंट बिलक पड़ी। फना अख्तर, मुझे फेंट जोर से न मारना वरना मैं कच्ची हूं, टूट कर बिखर जाऊंगी, तेरे फैट की चोट से मेरा वजूद रेजा रेजा हो जाएगा। हजरत तवज्जो चाहो, बोलो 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 और झूम कर बोलो, ईंट कच्ची है तो बादल का टुकड़ा डरा दे, ईंट कच्ची है तो आसमान का बादल डरा दे, ईंट कच्ची है तो शबनम के कतरे डरावे, ईंट कच्ची है तो फना अख्तर का फैट डरा दे। अब मैंने उसी ईंट को धनबाद के कोयले में डाल दिया, चंद ही घंटे के बाद निकाला है, अब बिल्कुल रंग बदल कर सुर्ख है, फेंक दिया मैदान में। अब वही ईंट मुस्कुरा कर कह रही है, ए बादाई, तेरे कलेजे में जितना दम है बरस, अब मेरा वजूद नहीं मिटने वाला है, अब मेरा वजूद नहीं बहने वाला है, अब मेरे वजूद को तू नहीं तबाह कर सकता। अब मैंने उसी पक्की ईंट को आगे बढ़ाकर कहा, मैंने कहा, फना अख्तर साहब, जरा एक फैट इस पक्की ईंट पर भी हो जाए। फना अख्तर ने अपना हाथ अपनी सदरी की जेब में डाल लिया और डालकर कहा, बलिगा भी, अब अगर मैं पक्की ईंट पर अपने बाजुओं का जोर आजमाऊंगा तो ईंट का कुछ नहीं बिगड़ेगा, मेरी उंगलियां घायल हो जाएंगी, मेरा पंजा जख्मी हो जाए। तो बलियाबी को बोलने की ये जाकत तो, ए भारत के मुसलमानों, अरे कच्ची ईंट तेरे सामने मिसाल है, जब तक तुम कच्चे रहोगे भारत का काफिर डराते रहेगा, कच्चे रहोगे अमेरिका डराते रहेगा, कच्चे रहोगे रशिया डराते रहेगा। बलियाबी को बोलने की ये जाकत कर दो, शहाबुद्दीन गौरी की फौज जब भारत पर हमला की थी तो शहाबुद्दीन गौरी की फौज कच्ची थी, डर कर वापस हो गई, लेकिन नबी के इश्क में थक करके आने वाला मोइनुद्दीन जब भारत की मिट्टी पे कदम रखा है, जब मोइनुद्दीन ने कदम रखा है तब पृथ्वीराज चौहान की हुकूमत को ललकार कर कहा है, ए पृथ्वीराज चौहान, कान खोल करके सुन ले, मैं शहाबुद्दीन गौरी की फौज नहीं, मैं कच्चा नहीं हूँ, मैं नबी के इश्क में पक करके आया हूँ, और जो पक करके निकला है उसकी तारीख यही रही है कि 313 जब पक कर मैदान बद्र में निकले थे तो पूरी दुनिया के काफिरों को बद्र का मैदान छोड़ना पड़ा था, 313 जब पक करके निकले थे तो काफिरों के तलवे उखड़ गए थे, 72 की तादाद में हुसैन नबी के इश्क में पक करके आए थे तो 22,000 यजीदियों को सरेंडर होना पड़ा था, जब मोइनुद्दीन नबी के इश्क में पक करके भारत में आए थे तो पृथ्वीराज चौहान को मोइनुद्दीन की चौखट के सामने सर झुकाना पड़ा था, इमाम अहमद रजा नबी के इश्क में पक करके आए थे तो पूरी दुनिया के वहाबियों को मैदान छोड़कर भागना पड़ा था। इसलिए मुसलमानों, कच्चे मत रहो, पक जाओ, बोलो बोलो बोलो, जिस रोज तुम पक जाओगे उस रोज जमाना तुमसे पकने लगेगा, शर्त यह है कि सिर्फ तुम पक जाओ। आज कुछ लोग मेरे गौसो खाजा की जिंदगी का सबूत मानते हैं। बलिया भी कहता है कि अगर तेरे छठिहार में सच्चाई का कोई कतरा गिरा है तो मैदान में आ,
मैंने दो ईंट उठाई, एक ईंट कच्ची थी एक ईंट पक्की थी, और दो ईंट लेकर के ताजु शरीया नदीरे आला हजरत अल्लाह ताला उनकी उम्र में खूब बरकतें अता फरमाए। मौलाए करीम अहले सुन्नत का ताज सलामत रखे। मैंने दो ईंट उठाई और दे दिया अल्लामा अख्तर रज़ा खान घरी दामत बरकातुल कुदसिया को। मैंने अर्ज किया हुजूर ये कच्ची ईंट है ये पक्की ईंट है? कच्ची ईंट से मदरसे की बुनियाद डाल दीजिए, पक्की ईंट से खानकाह की बुनियाद डाल दीजिए। दोनों ईंटें एक साथ भारत की भूमि में गड़ी है। गड़ने वाला हाथ एक है, गड़ने वाली ईंटें दो है, एक है कच्ची एक है पक्की। तारीख एक, वक्त एक, जमीन एक। ठीक दो साल के बाद हुजूर ताजु शरीयत तशरीफ लाए। मैंने अर्ज की हुजूर कच्ची ईंट कहां गाड़ा था? फरमाए इस जगह। मैंने अर्ज की हुजूर पक्की ईंट कहां गाड़े थे? बोले इस जगह। अब मैंने महबूबे सुभानी कॉन्फ्रेंस के अराकीन को दे दिया कुदाल। मैंने कहा जहां कच्ची ईंट गड़ी थी उसे खोद कर निकालो। अब अगर आपकी अदालत में इंसाफ जिंदा हो तो बलियादी को जवाब दे दो। कच्ची ईंट जमीन में गाड़ने के बाद दो साल के बाद अगर खोद कर निकालोगे तो बोलो मिलेगी कि नहीं? क्यों नहीं मिलेगी? क्यों नहीं मिलेगी? आप जवाब देंगे कि ईंट कच्ची थी, मिट्टी खा गई, तीन फीट पर ईंट गड़ी थी, 13 फीट खोद दिए सिगरेटरी साहब, फिर भी ईंट मिलने को नहीं। अब मैंने कहा अब देखिए यहां पक्की ईंट गड़ी थी, जरा इसे खोद कर निकालिए, अदालत में इंसाफ जिंदा हो तो जवाब दे दो। बोलो दो साल के बाद अगर पक्की ईंट खोद कर निकाला जाए तो मिलेगी कि नहीं? अब ये बता दो क्या साइज बदल कर मिलेगी या जैसी गड़ी थी वैसी ही मिलेगी? छोटी बड़ी होकर मिलेगी या जितने साइज की गड़ी थी उसी साइज की मिलेगी? अच्छा 20 साल के बाद खोदो तो बोलो वही मिलेगी कि बदल कर मिलेगी? तो बलियाबी को बोलने की इजाजत दे दो। अरे जब भारत के मिट्टी का टुकड़ा धनबाद के कोयले में पकाकर गाड़ दिया जाए तो उसे इंडिया की मिट्टी ना खा सके। जो गरीब नवाज रसूल की मोहब्बत में जल के गवाह हो उसे मिट्टी क्या खाएगी? तो जिनके यहां इश्क नहीं उनके यहां आशिकी कैसी? और जिनके यहां आशिकी नहीं उनके यहां इश्क कैसा? और जहां ना इश्क हो ना आशिकी हो वहां दिल कैसा? जहां दिल हो वही दर्द हो, जहां दर्द हो वही इश्क हो। बोलो बोलो बोलो। अब अपनी तवज्जो मेरी तरफ समेट कर लाइए तो बात आगे बढ़े। जी तो चाहता था कि सिर्फ इसी टॉपिक को आगे बढ़ाया जाए लेकिन हालात सिर्फ इतने हैं, छप करके जाते हैं और क्या लिख कर जाते हैं। इरादे रोज बनते हैं, बनकर टूट जाते हैं, वही अजमेर जाते हैं जिन्हें साजा बुलाते हैं। गोया उसका किस कदर पुख्ता ख्याल और ईमान है कि सब नहीं जाएगा वही जाएगा जिसे खाजा बुलाएंगे। झूम कर बोलेंगे और जोर से बोलो। और ये शेर सबकी गाड़ियों पर है, तवज्जो चाहो बिल्कुल। एक सुलगता हुआ मसला हल कर दे नौजवानों के लिए। आज मेरे नौजवानों को लोग वरगलाते हैं कि ये खुदा समझ कर जाते हो महबूब इलाही के हम आदल्ला, बल
अलिया भी कहता है कि हम गरीब नवाज को खुदा नहीं मानते, मेरा खुदा वो नहीं जो कब्र में लेटे, वो खुदा हो नहीं सकता जो जमीन पर चले, वो खुदा हो नहीं सकता जो कब्र में लेटे, मेरा खुदा तस्वीरों में नहीं, मेरा खुदा तो तस्वीर में रहता है। झूम के बोलो, झूम कर और जोर से बोल दो। चाहो अहले स्टेज की देखा आपके महबूबे सुभानी कॉन्फ्रेंस कराने वालों ने एक बड़ी चमचमाती हुई स्कॉर्पियो लगा दी। मैंने पूछा कहां जा रहे हैं, बोले अजमेर शरीफ। कहां जा रहे हैं, जोर से बोल दो। मैंने कहा माशाल्लाह जाना मुबारक हो, जा तो रहे हो भारत के राजा अहले सुन्नत के खाजा सरकार मोइनुद्दीन की बारगाह में मेरा भी सलाम अर्ज कर देना। जैसे ही आपके कलकत्ता से गए, इनकी स्कॉर्पियो निकली नेशनल हाईवे पे चढ़े, वैसे ही देखा रोड के किनारे एक बड़ा सा पत्थर है, उस पत्थर पे लिखा हुआ है अजमेर। मैंने कहा उतर जाइए, सुहेब साहब आ गया अजमेर। बोले अभी तो आसनसूल भी नहीं आया, अजमेर कैसे आ गया। थोड़ी दूर और आगे गाड़ी बढ़ी, देखा दूसरा पत्थर उस पर भी अजमेर, तीसरा पत्थर उस पर भी अजमेर। मैं सोचते रहा या अल्लाह अजमेर कलकत्ता से 3000 किलोमीटर दूर, और पत्थर 3000 किलोमीटर पड़ी में क्या हो गया है पीडब्ल्यूडी के इंजीनियरों को। अरे कलकत्ते का पत्थर कलकत्ते में होना चाहिए, कलकत्ते का पत्थर दिल्ली में क्यों, दिल्ली का पत्थर कलकत्ते में क्यों, बंबई का पत्थर खड़गपुर में क्यों, खड़गपुर का पत्थर नागपुर में क्यों। मैंने पूछा इंजीनियरों, अजमेर का पत्थर अजमेर में लगाते, दिल्ली का पत्थर दिल्ली में लगाते, कलकत्ते का पत्थर कलकत्ते में लगाते, अरे अजमेर का पत्थर कलकत्ते में क्यों लगा दीगा, कलकत्ते का पत्थर नागपुर में क्यों लगा दीगा, नागपुर का पत्थर बंबई में क्यों लगा दीगा, बंबई का पत्थर दिल्ली में क्यों लगा दीगा। इंजीनियरों ने जवाब दिया बलिया भी, ये पत्थर बेवजह नहीं लगाए गए हैं, ये पत्थर सड़कों के किनारे इसलिए अजमेर का लगा दिया गया। देखते नहीं हो ऊपर में अजमेर लिखा है, नीचे में अजमेर की दूरी लिखी हुई है, ताकि अगर कोई मोइनुद्दीन का चहिता अजमेर जाने वाला हो तो मोइनुद्दीन का दुश्मन उसे रास्ता ना भटका सके। उन पत्थरों को देखते हुए चलते रहे। इसलिए बलियाबी को बोलने की इजाजत दो, कलकत्ते में अजमेर का पत्थर अजमेर नहीं था, कलकत्ते में अजमेर का पत्थर अजमेर नहीं था, अजमेर जाने का रास्ता था। कानपुर में अजमेर का पत्थर अजमेर नहीं था, अजमेर जाने का रास्ता था। दिल्ली में अजमेर का पत्थर अजमेर नहीं था, अजमेर जाने का रास्ता था। जयपुर में अजमेर का पत्थर अजमेर नहीं था, जयपुर में अजमेर का पत्थर अजमेर नहीं था, अजमेर जाने का रास्ता था। तो बलियाबी को बोलने की इजाजत दो, मेरा मोइनुद्दीन खुदा नहीं है, खुदा तक पहुंचने का रास्ता है। अब अपनी तवज्जो मेरी तरफ करो नौजवानों, आपने क्लब खोला बड़ी अच्छी बात है। आप ये सोच कर आए हो कि बलिया भी आज बड़ी गर्मा गर्म तकरीरें करेगा,
ये सही है कि मेरे मुफ्ती आजम का करम है, और जब जिद पर आता है बलिया भी तो अच्छे अच्छों की बोलती बंद करता है। और ये भी सही है कि हवा की जद पर चलना बलियादी की आदत नहीं है, हवा की मुखालिफत में चिराग जलाना बलियादी की पुरानी फितरत है। तुम भी चलो उधर को, हवा हो जिधर को, आला हजरत ने ये नहीं पढ़ाया है। जमाना रूठता है रूठने दे, खानदान जुदा होता है होने दे, रिश्ते टूटते हैं टूटने दे, गुम्बदे खजरा से रिश्ता न टूटे फिकर इसकी कर। बोल दो लहक बोलो और जोर से बोलो। तब बरेली के आला हजरत के ने इश्क की करवट ली तो फरमाई, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। अब अपनी तवज्जो मेरी तरफ कीजिए। कलब खोले आपने, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन मुझे बताओ कलब में सिवाय कलर टीवी के और क्या है? कलब में कैरम बोर्ड के अलावा और क्या है? क्यों खोले हो कलब? इसीलिए ना कि टीवी की स्क्रीन पर अपनी जिंदगी को बर्बाद करो, इसीलिए ना कि लकड़ी की सीने पर लकड़ी की गोलियां दौड़ाई जाए। तेरे कलब के दीवार के पीछे कुछ ऐसी भी आहें हैं जो तेरी टीवी की आवाज के से दब जाती है, वो आहे सुन नहीं पाते। काश जिन कलबों में टीवी का साउंड हाई रेंज में है, उन कलबों में काश कुरान की तिलावत की सदा आई होती, उन कलबों में शायद मेरे पैगंबर की कभी तस्सीरत पाक पढ़ ली गई होती, उन कलबों में शायद कभी कुरान की तिलावत की गई होती। क्यों खोले हो कलब? शराब पीने के लिए? क्यों खोले हो कलब? शराब की बोतलें तोड़ने के लिए? क्यों खोले हो कलब? नई नस्ल के बच्चों को जहालत की गार में बंद करने के लिए? मैं पूछता हूं मेरे जवानों, बताओ अगर 20 कलब का नौजवान कमर कस के खड़ा हो जाए कि हमारे इलाके में कोई जाहिल नजर नहीं आना चाहिए, तो बलियादी का चैलेंज है कि भट्टाचार्य की हुकूमत वो काम कभी नहीं कर सकती है। इसकी तोहली में कहीं कोई शुभा नहीं किया जा सकता है। वो पाकिस्तान जो हिंदुस्तान के मुसलमान जो हिजरत करके गए, आज तक जिनको मुहाजिर करके गोलियों से भून रहा है, वो क्या बात करेगा? मैं तुमसे पूछूं, कभी संजीदगी से सोचना आप कि आप अपने लिए जिंदा हो या अपने इस्लाम के लिए जिंदा हो? अगर अपने लिए जिंदा हो तो तुमसे अच्छे तो पत्थर हैं भारत के,
जो अपने वजूद के टुकड़े करा करा करके गरीबों के लिए छत ढल जाते हैं। अगर तुम अपने लिए जिंदा हो तो तुमसे तो कहीं बेहतर ये पेड़ है, पेड़ जिनके साये में कुछ देर तक मुसाफिर ठंडी हवा ले लेता है। लेकिन मैं खूब जानता हूं कि सैकड़ों के हिसाब से नहीं, हजार के हिसाब से कलकत्ते में कलब होगा। मैं गैरों से क्या शिकवा करूं, हम तो अपने ही घर में कैद कर लिए जाते हैं। अगर मेरे उलमा आवाज दे देते मस्जिदों से कि मुसलमानों कल जुमा के बाद दुकानें बंद, शहीद मीनार पार्क में जमा हो जाओ, तो मैं समझता हूं कि पूरा बंगाल कल ही हिल जाता। लेकिन इसी कलकत्ते में पागलों ने कुरान की बेहुर्मती की, आप चुप रहे, बिल्कुल खामोश रहे, इसलिए कि आपके वजूद में और आपके रगों से सिरिंज के जरिए इस्लाम की गर्मी निकाल ली गई है। सियासी पार्टियों का गंदा खून डाल दिया गया है, आप कुछ बोल नहीं सकते। आप कहते हैं हमें क्या मतलब है, पूरे हिंदुस्तान में अगर कोई वाहिद शहर है जहां सबसे ज्यादा कॉन्फ्रेंसें होती हैं तो वो कलकत्ता है। बोलो सही है कि गलत है, जोर से बोलो सही है कि गलत है। लेकिन इन कॉन्फ्रेंसों का रिजल्ट क्या है, क्या है? नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिंदाबाद, इससे बेशी कुछ है? कुछ नहीं है। तो मैं आखिर में यही जुमला अर्ज करूंगा कि अगर क्लब वालों में जिंदगी होती तो अमेरिका में कुरान की बेहुर्मती हुई, चाहे बंगाल में कोई पागल बनकर कुरान की अजमत से खेला, बलियाबी को मैं खुद मीटिंग किया था इस कलकत्ते में, बड़ी मुश्किल से 20-25 लोग जमा हुए थे, वो भी छुप करके डर करके आए थे, और उन लोगों को टैक्सी से रातों रात मुझे वापस करना पड़ा। फिर मैंने डायरेक्ट अदारे शरिया के लेटर पैड पर बंगाल के वजीर आला मिस्टर बुदादीप भट्टाचार्य को चिट्ठी लिखा, फैक्स किया, आज भी वो रिकॉर्ड फाइल मौजूद है। मैंने सिर्फ 2 सतर लिखा था, मिस्टर भट्टाचार्य जी अपने इन पागलों को सुधार लो, वरना मैं सिर्फ 72 मुस्लिम जवानों को मेंटल डिस्टर्बेंस का सर्टिफिकेट दिलवा दूंगा, तो तेरी हुकूमत को पागल होने से कोई माई कलाल बचा नहीं सकता है। लेकिन अफसोस कि आपके शहर में कल कोई किसी तरह की कोई आवाज नहीं उठी, इसलिए कि चलत फिरत लाशो लाश, और चलत फिरत लाशों से क्या तवक्को की जा सकती है। हमसे तो कहीं ज्यादा बेहतर वो नालियों के कीड़े हैं, कीड़े जो अपनी जिंदगी के मकसद की तकमील करके अपनी जिंदगी का ऐलान करते हैं। हमसे बेहतर वो बैल है, बैल जिनकी जिंदगी का मकसद है। हमसे बेहतर गधे हैं जिनकी जिंदगी का मकसद है। दुनिया की सारी कौमों ने अपनी जिंदगी का मकसद समझ लिया है,
अमेरिका जिंदा है। इस्लाम मिटाने के लिए रशिया जिंदा है। कुरान मिटाने के लिए इंडिया का आरएसएस जिंदा है। भारत से मुसलमान मिटाने के लिए, लेकिन मुसलमानों तुम बताओ तुम क्यों जिंदा हो? तेरी जिंदगी का मकसद क्या है? क्यों जिंदा हो? किस लिए जिंदा हो? बिल्डिंग बनाने के लिए जिंदा हो तो गुजरात का जलजला याद रखना। दौलत कमाने के लिए जिंदा हो तो नरेंद्र मोदी को कभी मत भूलना। क्यों जिंदा हो? अपनी मस्जिदों की टूटती हुई चीखें सुनने के लिए जिंदा हो? अपनी बेटियों की लुटती हुई आबरू देखने के लिए जिंदा हो? अपनी औलादों को जहालत के खूंटे से बांधने के लिए जिंदा हो? गुलामी की जंजीरों से अपनी नस्लों को जकड़ने के लिए जिंदा हो? क्यों जिंदा हो? पूछो अपने आप से क्यों जिंदा हो? क्या करोगे 100 साल जीकर? जी जिंदगी की कोई तारीख ना हो, क्या करोगे 100 साल जीकर? जिस जिंदगी पर जिंदगी मातम करे, अरे वो मौत क्यों नहीं मर जाते? जिस मौत पर जिंदगी नाश करे, बोलो बोलो बोलो। इसलिए मैं जरा मैं तुमसे कहूंगा, क्लब वालों तुमसे कहूंगा, पास पड़ोस के क्लब वाले आए हो, अगर तुम में जिंदगी की कोई किरण सलामत है, तेरे जिसमें अगर कोई एक चिंगारी बाकी है, तो कल शाम तक एक दूसरे से कोऑर्डिनेशन बनाकर एक जगह बैठ जाओ और ये तय करो कि हमारी जिंदगी का मकसद क्या है। चंद जुमलों में बलिया भी एक पूरी तारीख बोल गया। तारीख अगर होश में आकर एक एक वरक पलटोगे तो कसम खुदा की एक नई तारीख लिख डालोगे। क्यों जिंदा हो? पूछना अपने आप से। इसलिए बलिया भी कहता है मुसलमानों, मत जियो 100 साल, मत जियो 50 साल, मत जियो 25 साल भी मत जियो, एक घंटा जियो, एक मिनट जियो, एक सांस जियो। 100 साल की जिंदगी अगर यजीद वाली मिले तो ठोकर मार दो, और 1 मिनट की जिंदगी हुसैन की गुलामी वाली मिले तो गले लगा दो। यजीद की जिंदगी जियोगे, जीकर मर जाओगे, हुसैन की गुलामी की मौत मरोगे, मरकर जिंदा हो जाओगे। न तारीख तुझे मार सकती है, न मौत तुझे मार सकती है, न किसी माई के लाल की तलवार तुझे मार सकती है। जमाना तुझे मुर्दा कहेगा, कुरान तुझे जिंदा कहेगा। इसलिए थोड़ी सी अपनी तवज्जो उधर कर लो। अगर कलम वाले चाह जाए तो मेरा दावा है कि मुस्लिम मोहल्लों में कोई जाहिल नजर नहीं आवेगा। सिर्फ 1 घंटा, सिर्फ 1 घंटा। इसी कलकत्ते के होटल से बच्चा मैं ले लिया था उठाकर, कहीं मेरी तकरीर सुन रहा था, ट्रेन पकड़ने इसी से अंदर रेलवे स्टेशन के बगल में, खाना खा रहा था मैं होटल में, देख रहा बच्चा रो रहा, लेकिन होटल के मालिक के डर से आंसू पोंछ रहा था। मुझे एहसास हुआ, मैंने कहा क्या बात है इधर? बोलता आप मौलाना बलियावी हैं?
मैं ही बलियानी हूं। मैं रात में जलसे में गया था, मैं पढ़ना चाहता हूं। मैंने कहा बेटा मैं पढ़ाऊंगा तुझे, वो जहां भी मेरा बच्चा हो अल्लाह ताला उसे सलामत रखे। 3 साल में उसने हिज मुकम्मल किया है। मैंने उसे पूछा इसे कि बेटे आखिर तुम यहां कैसे आए? बोला वालदा के इंतकाल के कुछ ही दिनों के बाद वालिद का भी इंतकाल हो गया, कोई नहीं, मजबूर होकर मैं इस जगह आया था। मैं कहता हूं कि गुरबत की वजह से तालीम रुक जाए ये हो नहीं सकता। अगर आप पढ़ाना चाहो तो कौमी मुस्लिम का हर रिक्शा चलाने वाला भी पढ़ सकता है, होटल का काम करने वाला हर बच्चा काम भी कर सकता है, पढ़ भी सकता है। तो मैं क्लब के नौजवानों से अपील करूंगा क्या कि क्लब का मैनिफेस्टो क्या है, लाहे अमल क्या है, करना क्या चाहते हो? इसलिए आखिर में बस इसी एक जुमले के बाद साथ में अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम दे दूं कि महबूब सुबहानी कॉन्फ्रेंस कराने वाले तमाम मुआविनी अराकीन सदर सेक्रेटरी सब के सब अहले मोहल्ला काबिल मुबारकबाद हो। सिकंदर वो है जो आगे कदम बढ़ा ले। कुरान करीम की अजमत से लोग खेल रहे हैं, ये तुम्हारा टेस्ट लिया जा रहा है कि तुझ में जिंदगी है कि नहीं। अगर चुप रह गए तो जमाना समझ लेगा कि ये मर चुका है, और अगर खड़ा हो गए तो जमाना होशियार हो जाएगा कि अभी इस कौम में जिंदगी बाकी है। इसलिए ये इंतजार मत करो कि कोई आवाज दे तब आवे। 8-10 क्लब के लोगों एक जगह बैठ जाओ, लीडर पैदा होता नहीं है, पैदा किया जाता है। सिर्फ पॉलिटिकल पार्टियों के झंडे अपने कंधे पर ढो करके दुनिया में कब तक रुसवा बनोगे? इस कंधे पर मुस्तफा के दीन का झंडा डाल लो तो आसमान के फरिश्ते भी तुझे सलाम करेंगे। झूम कर बोल दो, जोर से बोलो। आखिरी नुक्ता तवज्जो चाहो, लोग मेरे गौसे आजम की करामत सुनना चाहते हैं। सुनो, कायदे अहले सुन्नत रईसुल कलम हजरत अल्लामा अरशदुल कादरी इलैहिर्रहमा का नाम सुना आपने? अरे बोलो, सुने हो? कितने लोग सुनो है ईमानदारी से हाथ उठाना, ईमानदारी से उठाकर रखो ना, समझ में आता है कि कितने लोग सुने हो। माशाल्लाह, चलो कुछ तो लोग सुने। तवज्जो चाहूंगा अर्जुन भाई, एक मौका आया था जब मैंने अल्लामा को रास्ते में हमेशा पूछते रहते थे। अल्लामा जब पहली मर्तबा हॉलैंड गए थे तो अल्लामा ने महसूस किया कि यहां मुसलमानों के लिए कोई तालीमगाह नहीं, तो वहां उन्होंने गिरजा घर का सौदा कर लिया 60,000 गिल्डर पे। एक गिल्डर की कीमत 70 रुपये और 60,000 गिल्डर पे, 2-4 कमरों पर नहीं बल्कि 32 कमरों पर वो गिरजा घर था। आज भी उसकी तस्वीर मेरे पास महफूज है। सौदा हो गया, अल्लामा अरशदुल कादरी हॉलैंड में तनी तनहा है, कलकत्ता नहीं है, क्या आवाज दे करके सेठों को बुला ले, पैसे वाले को बुला ले, उलमा को बुला ले, अइमा को बुला ले। वो हॉलैंड
बगैर साधन के आप इतना बड़ा बड़ा काम कर लेते हैं, ये कैसे होता है? तो कायदे अहले सुन्नत फरमाते हैं, बेटा सुन, जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो मैं अपनी आंखों के दरवाजों को खोलता हूं। सुभान अल्लाह। इंडिया नहीं कि मैं कलकत्ता के मुसलमानों के पास दामन फैलाऊं, अब दो रोज बचे हैं जी, मैंने दरवाजा बंद किया और चादर ओढ़ लिया, अब चादर ओढ़कर मैं शुरू हो गया। कल लास्ट डेट है, अल्लामा फरमाते हैं कि ठीक एक घंटा पहले कोई आया है, दरवाजा पीट रहा है। हज्जत कहती है कि मैं रोक रहा हूं, लेकिन वो कह रहा मैं दरवाजा तोड़ दूंगा। हज्जत रोको मत, मैं दरवाजा तोड़ दूंगा। अल्लामा ने बड़ी मुश्किल से दरवाजा खोला है। मैंने पूछा फिर क्या हुआ? बोले आने वाले ने कहा कि जनाब आपको क्या परेशानी है, क्या आप 3 रोज से मुसलसल जमीन आसमान एक किए हुए हैं? लामा ने अपनी बात शुरू की कि मैं आपसे कहीं कर क्या कर सकता हूं, आप मेरा वक्त मत बर्बाद करो, वापस जाओ। दरवाजा बंद करने लगे। आने वाले ने कहा नहीं, आप दरवाजा नहीं बंद कर सकते, बताना पड़ेगा। छूट कर बोलो, अरे बोलो बोलो, बताना पड़ेगा। लामा ने कहा बस मेरे पास सिर्फ अब 1 घंटे बचे हैं, झूम कर बोलो। अल्लामा कभी उसे देखते कभी अपने आप को देखते यकीन नहीं होता। अल्लामा कहते कि ठीक है, यकीन आने वाला, तू अपना पता तो बता दे कहां से आ रहा है। आने वाला अपना पता तो बता दे तू कहां से आ रहा है। आने वाला सिर्फ एक जुमला बोल गया कि जिस रोज से आजम को अरशद तूने आवाज दिया है, उसी महबूब सुभानी के शहर से ये खाकसार आया है। मुसलमानों में रोज़े आज़म का ऐलान है कि अगर मेरा चाहने वाला शेर के जबड़े में पहुंच जाए और शेर अपना मुंह बंद करने वाला हो, उस वक्त अगर अब्दुल कादिर का चहिता अब्दुल कादिर को आवाज देता है तो अब्दुल कादिर शेर का जबड़ा फाड़ कर अपने गुलाम को बचा लिया करता है। तो सुन लो, अपनी किस्मत पे नाज करो, शेर के जबड़े से बचाने वाला मोइनुद्दीन का साया मेरे सरों पर सलामत है। रब्बे जलाल की गता से गरीब नवाज की सखावत मेरे साथ है, महबूबे इलाही का निजाम मेरे साथ है, साबिर अलाउद्दीन का सब्र मेरे साथ है, इमाम अहमद रजा का अकीदा मेरे पास है, गौसे बंजावा की अकीदत मेरे साथ है। इसलिए बलिया भी कहता है, एक कलकत्ते के सुन्नी को, एक बरेली को, अपनी बरेली पे नाज करो, इसलिए कि अहमद रजा ने बरेली का कोई मसलक नहीं उठाया है, बरेली का कोई मजहब नहीं दिखा है, नकी अली खान का कोई दीन नहीं दिखा है, बल्कि इमाम अहमद रजा ने पूरी दुनिया के मुसलमानों को गरीब नवाज का अकीदा पहुंचाया है, महबूब इलाही की अकीदत पहुंचाई है। और जब वहाबियत ने सर उठाने की हिम्मत की है तो इमाम अहमद रजा ने अपने नोके कलम से वहाबियत की लाशें बिछा दी है। इसलिए आज चाहे चिश्ती हो, सहरवर्दी हो, निजामी हो, अशरफी हो, तेजी हो, अबू लुलाई हो, निजामी हो, कादरी हो, बरकाती हो, चिश्ती हो,
स्वर्गवर्ती हो। सारे पीराने उस दाम के चहीते का नाम इमाम अहमद रजा है। उसी इमाम अहमद रजा ने यही तो कहा है कि और परवाने हैं जो करते हैं काबे का तवाफ, शम्मा तू है परवाना है काबा तेरा।